दोपहर के 1 बजे हमारी भेड़ इधर चर रहे थे और हम इधर खड़े थे धूप में। आज धूप काफ़ी ज़्यादा है और आगे थोड़ी बारिश भी हुई थी। बारिश के बाद इधर आके हम खड़े हो गए हैं। थोड़ी थोड़ी बारिश स्टार्ट हो गई है, देखते हैं कब बंद होती है। फिर हमने पिया पानी, गर्मी के कारण प्यास लगी थी इसलिए। बेटा हो पता नहीं इसे क्या बोलते हैं। और बकरियाँ इधर में हमारी चल रही है और भेड़ भी इधर ही बैठे हैं। चप्पल भी टूट गया है, देखो इसे भी घर पे जाकर ठीक करना होगा। ज़्यादा धूप के कारण भेड़ भी छाया में आ रहे हैं और हम भी छाया में ही बैठे हुए अभी तक तो।